वीणा रचनाकार अगे। आ गए प्रियंवद केश कम्बली गुफा गे, राजा ने आसन दिया, कहा, कृतकृत्य हुआ मैं तात पधारया, भरोसा है अब मुझको, साध आज मेरे जीवन की पूरी होगी। लघु संकेत समझ राजा का गण दौड़े, लाए असाध्य वीणा, साधक के आगे रख उसको हट गए। सभा की उत्सुक आंखें एक बार वीणा को लख टिक गई प्रियंवद के चेहरे पर। यह वीणा उत्तराखंड के गिरी प्रांतर से घने वनों में जहाँ व्रत करते हैं व्रतचारी, बहुत समय पहले आई थी। पूरा तो इतिहास ना जान सके हम, किंतु सुना है वज्र कीर्ति ने मंत्रपूत जिस अति प्राचीन किरीटी तरु से इसे गढ़ा था, उसके कानों में हिमशिखर रहस्य कहा करते थे। अपने कंधों पर बादल सोते थे, उसी किरी शुंडों से डाले हिमवर्षा से पूरे वन यूथों का कर लेती थी परित्राण। कोटर में भालू बसते थे, केहरी उसके वलकल से कंधे खुजलाने आते थे। और सुना है जड़ उसकी जहाँ पहुंची थी पाताल लोक, उसकी गंध प्रवण शीतलता से फण टिका नाग वासुकी सोता था। उसी किरीटी तरु से वज्र कीर्ति ने सारा जीवन इसे गढ़ा। हठ साधना यही थी उस साधक की, वीणा पूरी हुई सात साधना, साथ ही जीवन लीला। राजा रुके, सांस लंबी लेकर फिर बोले, मेरे हार गए सब जाने माने कलावंत, सबकी विद्या हो गई अकारथ दर्प चूर, कोई ज्ञानी गुणी आज तक इसे न साध सका। अब यह असाध्य वीणा ही ख्यात हो गई, पर मेरा अब भी है विश्वास, कृच्छतप वज्र कीर्ति का व्यर्थ नहीं था। वीणा बोलेगी अवश्य, पर तभी इसे जब सच्चा स्वर सिद्ध गोद में लेगा। तात प्रियंवद, लो, यह सम्मुख रही तुम्हारे वज्र कीर्ति की वीणा। यह मैं, यह रानी, भरी सभा, यह सब उदग्र प्रयुत्सुक जन मात्र प्रतिक्षण माण। केश कम्बली गुफा गेह ने खोला कंबल, धरती पर चुपचाप बिछाया, वीणा उस पर रख, पलक मूंद कर प्राण खींच करके प्रणाम, अस्पर्श छुअन से छुए तार, धीरे बोला, राजन, पर मैं तो कलावंत हूँ नहीं, शिष्य साधक हूँ, जीवन के अनकहे सत्य का साक्षी। वज्र कीर्ति प्राचीन किरीटी तरु अभिमंत्रित वीणा, ध्यान मात्र इनका तो गदगद कर देने वाला है। चुप हो गया प्रियंवद, सभा भी मौन हो रही। वाद्य उठा, साधक ने गोद रख लिया, धीरे धीरे झुक उस पर तारों पर मस्तक टेक दिया। सभा चकित थी, अरे प्रियंवद क्या सोता है? केश कंबली अथवा होकर पराभूत झुक गया तार पर। वीणा सचमुच क्या है असाध्य, पर उस पंडित सन्नाटे में मौन प्रियंवद साध रहा है वीणा नहीं, अपने को शोध रहा था। सघन निविड़ में वह अपने को सौंप रहा था, उसी किरीटी तरु को। कौन प्रियंवद है कि दंभ कर इस अभिमंत्रित करुणाकार वाद्य के सम्मुख आवे? कौन बजावे यह वीणा जो स्वयं एक जीवन भर की साधना रही? भूल गया था केश कंबली राजसभा को, कंबल पर आमंत्रित एक अकेलेपन में डूब गया था, जिसमें साक्षी के आगे था जीवित रही किरीटी तरु, जिसकी जड़ वासुकी के फण पर थी आधारित, जिसके कंधों पर बादल सोते थे और कान में जिसके हिमगिरी कहते थे अपने रहस्य। संबोधित कर उस तरु को करता था नीरव एकालाप प्रियंवद। ओ विशाल तरु, शत सहस्त्र पल्लवन पतझरों ने जिसका नित रूप संवारा, कितनी बरसातों कितने खद्योतों ने आरती उतारी, दिन भोरे कर गए गुंजरित, रातों में झिल्ली ने अनथक मंगल गान सुनाए, सांझ सवेरे अनगिन अनचिन्हे खगकुल की मोद भरी क्रीड़ा काकली, डाली डाली को कांप गई। ओ दीर्घकाय, ओ पूरे झारखंड के अग्रज, तात सखा गुरु आश्रय, त्राता महच्छाय, ओ व्याकुल मुखरितवन ध्वनियों के वृंदगान के मूर्त रूप, मैं तुझे सुनूं देखूं ध्याऊं अनिमेष स्तब्ध संयत संयुक्त निर्वाक। कहाँ साहस पाऊं छू सकूं तुझे, तेरी काया को छेद बांध कर रची गई वीणा को, किस स्पर्धा से हाथ करे आघात, छीनने को तारों से एक चोट में वह संचित संगीत, जिसे रचने में स्वयं न जाने कितनों के स्पंदित प्राण रचे गए। नहीं नहीं, वीणा यह मेरी गोद रही है रहे, किंतु मैं ही तो तेरी गोद बैठा मोद भरा बालक हूँ। तो तरुताज संभाल मुझे, मेरे हर किलक पुलक में डूब जाएं
मैं सुनूं गुनूं विस्मय से भर आंकूं तेरे अनुभव का एक एक अंतःस्वर। तेरे दोलन की लोरी पर झूमूं मैं तन्मय गातू। तेरी लय पर मेरी सांसें भरे पूरे रीते विश्रांति पाए गातू। यह वीणा रखी है तेरे अंग अपंग किंतु अंगी तू अक्षत आत्म भरित रस विद तू गा। मेरे अंधियारे अंतस में आलोक जगा। स्मृति का श्रुति का तू गा तू गा तू गा। हाँ मुझे स्मरण है बदली कोंद पत्तियों पर वर्षा बूंदों की पटापट। घनी रात में महुए का चुपचाप टपकना। चौंके खग शावक की चिहुक। शिलाओं को दुलारते वन झरने के द्रुत लहरीले जल का कलनिनाद। कोहरे में छिन कर आती पर्वती गांव के उत्सव ढोलक की थाप। गडरिये की अनमनी बांसुरी कटफोड़े का ठेका। फूल सुंगनी की आतिर फुरकन। ओस बूंद की ठरकन इतनी कोमल तरल की झरते झरते मानो हर सिंगार का फूल बन गई। भरे शरद के ताल लहरियों की सरसर ध्वनि। कूंजों की क्रेंकार कांद लंबी टिटिब की। पंखयुक्त सायक सी हंस बालका। चीड़वनों में गंध अंध उन्मंद मतंग की जहाँ तहाँ टकराहट। जलप्रपात का प्लुत एक स्वर। झिल्ली दादुर कोकिल चातक की झंकार। पुकारों की यति में संस्कृति की साए साए। हाँ मुझे स्मरण है दूर पहाड़ों से काले मेघों की बाढ़। हाथियों का मानो चिंगाड़ रहा हो यूथ। घर घराहट चढ़ती भैया की रेती ले कगार का गिरना छपछपाड़। झंझा की फुफकार तप्त पेड़ों का अर्ररा कर टूट टूट कर गिरना। ओले की कर्री चपत जमे पालने तनी कटारी सी सूखी घासों की टूटन। ऐठी मिट्टी का स्निग्ध घास में धीरे धीरे रिसना। हिम तुषार की फाहें धरती के घावों को सहलाते चुपचाप। घाटियों में भरती गिरती चट्टानों की गूंज। कांपती मंद्र अनुगूंज सांस खोई सी धीरे धीरे नीरव। मुझे स्मरण है हरी तलहटी में छोटे पेड़ों की ओट ताल पर बंधे समय वन पशुओं की नानाविध आतुर तृप्त पुकारें। गर्जन घुरघुर चीख भूख हुक्का चिचिहाहट। कमल कुमुद पत्रों पर चोर पैर दुरुद्धावित जल पंछी की चाप। थाप दादुर की चकित छलांगों की पंथी के घोड़े की टाप धीर अचंचल धीर थाप भैंसों की भारी खुरकी। मुझे स्मरण है उजुक क्षितिज से किरण भोर की पहली जब तकती है ओस बूंद को उस क्षण की सहसा चौकी सी सिहरन। और दोपहरी में जब घास फूल अनदेखे खिल जाते हैं मोमाखियाँ संगे झूमती करती हैं गुंजार उस लंबे विलंबे क्षण का तंद्रालस ठहराव। और सांझ को जब तारों की तरल कंपकपी स्पर्शहीन झरती है मानो नभ में तरल नयन ठिठकी। निसंख्य सवत्सा युवती माताओं के आशीर्वाद उस संधि निमिष की पुलकन लियमान। मुझे स्मरण है और चित्र प्रत्येक शब्द विजड़ित करता है मुझको। सुनता हूँ मैं पर हर स्वर कंपन लेता है मुझको मुझसे सोख। वायु सा नाद भरा मैं उड़ जाता हूँ मुझे स्मरण है पर मुझको मैं भूल गया हूँ। सुनता हूँ मैं पर मैं मुझसे परे शब्द में लियमान। मैं नहीं नहीं मैं कहीं नहीं। ओरे तरु ओ वन ओ स्वर संभार नादमय संस्कृति ओ रस पलावन मुझे क्षमा कर। भूल अकिंचिंता को मेरी मुझे ओट दे ढकले छाले ओ शरण्य। मेरे गूंगेपन को तेरे सोए स्वर सागर का ज्वार डुबा ले। आ मुझे भला तू उतर बीन के तारों में अपने सा गा अपने को गा। अपने खग कुल को मुखरित कर। अपनी छाया में पले मृगों की चौकड़ियों को ताल बांध। अपनी छाया तब वृष्टि पवन पल्लव कुसुमन की लय पर अपने जीवन संचय को कर छंद युक्त अपनी प्रज्ञा को वाणी दे। तू गा तू स्निधि पा तू खो तू आ तू हो तू गा। राजा आगे समाधिस्थ संगीतकार का हाथ उठा था। कांपी थी उंगलियां अलस अंगड़ाई लेकर मानो जाग उठी थी वीणा। किलक उठे थे स्वर शिशु नीरव पद रखता जालिक मायावी। सधे करों से धीरे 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 डाल रहा था जालहीन तारों का। सहसा वीणा झंझना उठी संगीतकार की आंखों में ठंडी पिंगली ज्वाला सी झलक गई। रोमांच एक बिजली सा सबके तन में दौड़ गया। अवतरित हुआ संगीत स्वयंभू जिसमें शीत है अखंड। ब्रह्मा का मौन अशेष प्रभामय डूब गया सब एक साथ सब अलग अलग एकाकी पार तिरे।
राजा ने अलग सुना। जय देवी यशकाय वरमाला लिए गाती थी मंगल गीत, दुदुम्बी दूर कहीं बजती थी। राजमुकुट सहसा हल्का हो गया था, मानो हो फल सिरस का। ईर्ष्या महदाकांक्षा द्वेष चाटुता सब पुराने लुंगड़े से झड़ गए। निखर आया था जीवन कांचन, धर्म भाव से जिसे निछावर वह कर देगा। रानी ने अलग सुना। छठती बदली में एक कोंद कह गई, तुम्हारे ये मणि माणिक कंठहार पट वस्त्र मेखला किंकिणी सब अंधकार के कण हैं ये। आलोक एक है प्यार अनन्य, उसी की विद्युलता घेरती रहती है रसभार मेघ को। थिरक उसी की छाती पर उसमें छिपकर सो जाती, आश्वत सहज विश्वास भरी। रानी उस एक प्यार को साधेगी। सबने भी अलग अलग संगीत सुना। इसको वह कृपा वाक्य था प्रभु का, उसकी आतंक मुक्ति का आश्वासन। इसको वह भरी तिजोरी में सोने की खनक, उसे बटुली में बहुत दिनों के बाद अन्न की सौंधी खुशबू। किसी एक को नई वधू की सहमी सी पायल ध्वनि, किसी दूसरे को शिशु की किलकारी, एक किसी को जाल फंसी मछली की तड़पन, एक अपर को चहक मुक्त नभ में उड़ती चिड़िया की, एक तीसरे को मंडी की ठेल मेल गाहकों की अस्पर्धा भरी बोलियां, चौथे को मंदिर में ताल युक्त घंटा ध्वनि, और पांचवें को लोहे पर सदे हथौड़े की समचोटें, और छठे को लंगर पर कसमसा रही नौका पर लहरों की अविराम थपक, बटिया पर चमरोंधे की रुंधी चाप सातवें के लिए, और आठवें को कुलिया की कटी मेड़ से बहते हुए जल की छुलछुल, इसे गमक नटिन की एड़ी के घुंघरू की, उसे युद्ध का टाल, इसे सजा गोधुली की लघु टुन टुन, उसे प्रलय का डमरू नाद, इसको जीवन की पहली अंगड़ाई, पर उसको महाजृंभ विकराल काल। सब डूबे तिरे छिपे जागे और रहे वंशवत स्तब्ध, यथा सबकी अलग अलग जागी संगीत हुई पा गई विलय। वीणा फिर मूक हो गई। साधु साधु उसने राज सिंहासन से उतरे। रानी ने अर्पित की सतलड़ी माल, हे स्वरजित धन्य धन्य। संगीतकार वीणा को धीरे से नीचे रख ढक, मानो गोदी में सोए शिशु को पालने डालकर मुग्धा माँ हट जाए। दीठ से दुलारती उठ खड़ा हुआ, बढ़ते राजा का हाथ उठा करता आवर्जन बोला, श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में। वीणा के माध्यम से अपने को मैंने सब कुछ को सौंप दिया था। सुना आपने जो वह मेरा नहीं न वीणा का था, वह तो सब कुछ की तथता थी। महाशून्य वह महामौन, अविभाज्य अनाप्त अद्रवित अप्रेम्य, जो शब्दहीन सब में गाता है। नमस्कार कर मुड़ा प्रियंवद केश कम्बली, लेकर कंबल गेह गुफा को चला गया। उठा गई सभा, सब अपने अपने काम लगे। युग पलट गया प्रिय पाठक, यो मेरी वीणा भी मौन हुई।